कानपुर जू में पक्षियों की 5 और 6 तारीख 2 दिन, 7 और 3 10 जो हमारे रेड जंगल फाउल है इनकी मौत की सूचना डॉक्टर साहब की जो टीम है इन्होंने दी है। इनके कैरकस वगैरह को हमने पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है भोपाल में। और यहाँ के जो जिला के कंट्रोलिंग अफसर हैं बर्ड फ्लू के जो CVO होते हैं उनको भी सूचना दे दी गई है ताकि वो भी इसको रूल आउट कर सकें या जो भी पॉसिबिलिटी है उसको देख सकें। बाकी यहाँ पर जो हमारी माइग्रेटरी बर्ड्स का जो वाटर बॉडीज है वहाँ पर सवेरे शाम चेकिंग हो रही, कोई ऐसा मृत केस बेसिकली माइग्रेटरी बर्ड्स ही लेके आती हैं, तो ऐसा कोई केस यहाँ पर अभी नहीं पाया, ना ही किसी यूपी में और जगह से खबर आई। क्या पक्षियों के बाड़ों को बंद भी किया गया है? पक्षियों के बाड़े एहतियातन के तौर पे प्रिकॉशन जब तक सारी चीज़ें रूल आउट नहीं जाती तो पक्षियों के बाड़े बंद कर रहे विजिटर्स के लिए। कितने पक्षी मरे? टोटल कितने पक्षी होगा? 7 जंगल फाउल कल मरे, परसों मरे हैं और 3 आज सवेरे। 10 हो गए।